अक्सर जब हमें किसी लड़ाई में जाना हो ना, तब हमें एक टीम की, एक साथ की बहुत ज़रूरत होती है। फिर चाहे वो दुनिया से लड़ना हो, जिंदगी की प्रॉब्लम से लड़ना हो, या फिर खुद से ही लड़ाई करनी हो। प्रॉब्लम्स अपने अंदर की हो या बाहर की, हम हमेशा उसे सॉल्व करने के लिए किसी की गाइडेंस या सजेशंस चाहते हैं। किसी और से ये उम्मीद करते हैं कि वही हमें इस अंधेरे से बाहर निकालें। हमेशा चाहते हैं कि कोई दूसरा आके हमारे आंसुओं को पोंछे, कोई हमारी जीत में भी शामिल हो और हमारे हारने पर भी हमारा सपोर्ट करे। जहां रोने के लिए किसी के कंधे की जरूरत होती है, वहीं खुश रहने के लिए भी हमें किसी और का सहारा लेना पड़ता है। कोई आए, हमें हंसाए। सो फनी ना। मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि क्या हम किसी के साथ के इतने नीडी हो जाते हैं कि खुद को ही भूल जाएं या खुद से मिल ही ना पाए। डूबते को तिनके का सहारा बहुत है, ये सबने सुना है, लेकिन कि किसी के साथ होने या ना होने से इतना फर्क पड़ता है कि हम हमेशा वो तिनका किसी और में तलाशते हैं। क्या सच में किसी का साथ होना इतना जरूरी होता है कि अब तो बस वही है जो मुझे जीना सिखा सकते हैं, या जिनके बगैर हम अधूरे हैं, वही पूरा कर सकते हैं। सच कहूं तो ना, मुझे अक्सर ये लगता है कि जब मुझे सच में किसी की बहुत ज्यादा जरूरत हो, तब कोई साथ नहीं होता। लेकिन एक बात कहूं, I always take it as an opportunity to know myself better, to communicate with myself, खुद को जानने, खुद को समझने की अपॉर्चुनिटी, वो अवसर या वो लम्हा जिसमें मैं खुद से ही लड़ सकूं और खुद से ही जीत सकूं, खुद को ही हराऊं या फिर खुद से ही हार मान जाऊं, जिसमें सिर्फ मैं हूं, कोई और नहीं जो मुझे ये बता सके कि मैं कौन हूं, कोई और नहीं जो मुझे डिफाइन कर सके। क्योंकि मेरे लिए किसी और का साथ होना जरूरी नहीं है। जरूरत है तो सिर्फ खुद को साथ रखने की, खुद को समझने की। और मुझे लगता है कि ऐसी ही एक समस्या हम सब के साथ है, शायद आप लोगों के भी। और अगर हाँ, तो सुधारो अपनी इस बुरी आदत को, सीखो खुद से मिलना। प्लीज स्टॉप एक्सपेक्टिंग फ्रॉम अदर्स। खुद का तिनके का सहारा खुद बनो, क्योंकि जितना आप दूसरों पर डिपेंड होगे ना, अपनी हंसी या अपने आंसुओं के लिए भी, उतना ही आप खुद से दूर होते चले जाओगे। खुद से मिलना सीखो। और जाते हुए मैं बस इतना कहना चाहूंगी कि अगर जिंदगी जीना चाहते हो तो खुद को जिंदा रखो, याद रखने से।